दुनिया की 6 सबसे तेज सुपर बाइक। तो नंबर 6 पर है सुजुकी हायाबुसा जी एज एक्स 1300R। इसकी टॉप स्पीड है 312 किलोमीटर पर आवर एंड इसकी शोरूम प्राइस है 17 लाख रुपीस। नंबर 5 पर है लाइटनिंग LS218। इसकी टॉप स्पीड है 351 किलोमीटर पर आवर एंड इसकी शोरूम प्राइस है 30 लाख रुपीस। नंबर 4 पर है MTT Y2K। इसकी टॉप स्पीड है 365 किलोमीटर पर आवर एंड इसकी शोरूम प्राइस है 1 to 2 करोड़ रुपीस। टॉप 3 सुपर बाइक जानने के लिए लाइक शेयर एंड कमेंट में पार्ट 2 लिखो।